समझाना पड़ा ना जैसे पास में रहेगी तो अपने खींचेगा थोड़ा पास में ना वाइब्रेशन नहीं है ना वाइब्रेशन तो अपना चले भी जाएगा ना तो एकदम नहीं कंपन करके नहीं नीचे उतर जाए ऑटोमेटिकली ऑटोमेटिकली टाइम देखना ना हवा जाने की जगह दो ब्रश ले लो ब्रश ले लो करना नहीं बचा आपने किस जगह हाँ 1 मिनट ओए सोहेल माल दिखा लो चलो चाय पी लो तुम आराम से दिखा देगा वो इधर दिखा मुझे डब्बा बाहर निकाल